तो जब गाड़ी का हेड गैस्केट खोला तो इसका ये वाल मैं आपको चेक करवाता हूँ, ये यहाँ से खराब हो गया, जिसकी वजह से ये गाड़ी 2 नंबर सिलेंडर पूरा काम नहीं था कर रहा और इंजन खोलना पड़ गया और इंजन ऑयल भी कम कर रहा था। अभी वादिया नजर आ रहा होगा, दो ये 1 और 3 नंबर जो है ये बिल्कुल ठीक वर्क कर रहे थे और 2 नंबर वर्क नहीं था कर रहा है। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये वाल है। तो अगर आपकी गाड़ी के साथ मिसिंग का प्रॉब्लम है तो आप अपनी गाड़ी का हेड चेक करें, और अगर ऑयल कम कर रही है तो रिंग डालें, पिस्टन को चेकअप करें, इंजन ओवरऑल करवाएं। अल्लाह हाफिज।